व्हाट्सअप यूट्यूब। चलिए एक चीज़ आपको दिखाता हूँ और देखता हूँ कि आप लोगों को कुछ याद है भी नहीं। याद है आप लोगों को मेरा पिछला वीडियो जिसमें मैं नेस्टिंग का प्रोसेस दिखाया था? पता नहीं आप लोग देख चुके हो कि नहीं, बिकॉज व्यूज़ बहुत ही कम है। शायद हाल ही के दिनों में आदमी ज़्यादा टेक सेवी हो गया है, टेक वीडियो ज़्यादा देखने को पसंद करता है रैदर देन नेचर, पेट्स, बर्ड्स, एनिमल्स, ये सब को छोड़ के। एनीवेज, आप लोग जो नहीं देख चुके हो अभी तक वो वीडियो, उसमें मैं दिखाया था कैसे बर्ड का नेस्टिंग करना है ताकि वो नया सिरे से ब्रीडिंग कर सके। और आप ये सुन के बहुत खुश होंगे, एटलीस्ट मैं तो बहुत खुश हूँ कि वो वीडियो करने के बाद मैं जब नेस्टिंग फाइनली मेरा जो लव बर्ड है उसको प्रोवाइड किया, उसके बाद वो लोग 14 अप्रैल को 5 अंडे दिए। आज करीबन 23rd डे है और वो 5 अंडे में से 2 मैच्योर कर गया है, 2 नन्हे नन्हे लव बर्ड पैदा हो गया है। आज का जो वीडियो है वो वीडियो में आप लोगों को मैं 3 चीज़ दिखाऊंगा। नंबर 1 जो न्यूली बॉर्न लव बर्ड है उसको दिखाऊंगा। नंबर 2 कैसे फर्टाइल एग देखना है या जजमेंट करना है कि वो फर्टाइल है कि नहीं, उसी मुताबिक वो नेस्ट के अंदर रखना है, बिकॉज इनफर्टाइल होगा तो वो हैचिंग के लिए रखना बेकार है। और इनफर्टाइल एग आप रखोगे तो मे बी चांस ये हो सकता है कि जो फर्टाइल एग है वो भी अटेंशन, जो फीमेल लव बर्ड है उसका अटेंशन नहीं मिलेगा, उसको प्रॉपर हीट नहीं मिलेगा। तो बेस्ट है कि आपको इनफर्टाइल एग है उसको नेस्ट से निकाल देना है और फर्टाइल एग को ही रखना है। और नंबर 3, अगर वो फर्टाइल एग से 23rd या 24th या 25th डे में भी अगर बच्चा ना निकले तो उसको एक प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। बिकॉज कभी कभी क्या होता है, एग का जो सेल है, जो कैल्शियम सेल है, वो बहुत हार्ड होता है, तो भीतर का जो बच्चा है वो बहुत नाजुक है, वो तोड़ के निकल नहीं पाता है, तो उसको थोड़ा मॉइस्चराइजेशन करना है। तो ये 3 चीज़ आप लोगों को दिखाऊंगा। न्यूली बॉर्न लव बर्ड, नंबर 2 फर्टाइल और इनफर्टाइल एग का जो अंतर है, और नंबर 3 कैसे करके मॉइस्चराइजेशन किया जा सकता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत यूज़फुल होगा। जो भी बर्ड लवर्स है, जो अपना घर पे बर्ड रखे हो और उसको ब्रीडिंग के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो, वो लोग के लिए शायद ये हेल्पफुल होएगा। चलिए देखते हैं। चलिए पहले बताता हूँ कि आप फर्टाइल और इनफर्टाइल एग कैसे पहचानोगे। तो यूँ आपको करना है, जो डेट पे आपका बर्ड एग हैच करेगा उससे 10 या 12 दिन आपको रुकना है। उन दौरान अंडे का अंदर अगर वो फर्टाइल अंडा है तो वो एक लाइफ ग्रो करेगा उसमें, और 12 दिन का बाद आपको वो क्लियरली विजिबल हो जाएगा। और कैसे आप वो समझोगे वही अभी पहले मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो उसके लिए जो चाहिए, ऑब्वियसली बर्ड का अंडा चाहिए, और सेकंड, जी हाँ, मोबाइल चाहिए। कुछ नहीं, ये मोबाइल का जो लाइट है, ये लाइट से ही आपको चेक करना है वो अंडा फर्टाइल है या इनफर्टाइल है। तो चलिए सबसे पहले एग का फर्टिलिटी चेक करने के लिए जो पहला काम मेरे को करना पड़ेगा, ये मोबाइल का जो लाइट है, जो कि टॉर्च है, उसको मेरे को ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद आपको अंडा लेना है, जैसे मेरा यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये पुराना अंडा है। मेरा लव बर्ड जब फर्स्ट टाइम एग हैच किया था, टोटल 6 अंडे दिए थे, तो उसमें 4 अंडा ही इनफर्टाइल था, तो वो मैं संभाल के रख चुका हूँ। और अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि वो आप कैसे समझ पाओगे कि वो फर्टाइल है इनफर्टाइल। बेसिकली आपको जो करना है, एक अंडा लेना है और उसको सिंपली ये टॉर्च के ऊपर रखना है। मैं थोड़ा जूम करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि एग्जैक्ट क्या आपको दिखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये अंडा टोटली येलो कलर का है, ना इसका अंदर कोई भी जाली है, ब्लड वेसल्स है, कुछ भी नहीं है। अगर ये अंडे पे ब्लड वेसल्स होता या कुछ भी ब्लड काइंड ऑफ साइन आपको मिलता तो वो अंडा फर्टाइल होता। मैं फिर से रिपीट कर दूं, एग हैचिंग का 12 दिन के बाद आपको ये चेक करना है कि एक फर्टाइल है या इनफर्टाइल है। अगर एक फर्टाइल होगा तो आपको इसमें ब्लड वेन्स है वो दिखने को मिलता, बट आप अगर गौर करोगे यहाँ पे कोई भी ब्लड वेन आपको दिखाई नहीं देगा। तो ये बेसिकली इनफर्टाइल एग है, जो कि बर्ड अगर हैचिंग भी करेगा प्रॉपर 23 to 25 डेज इसके ऊपर बैठेगा भी, तो भी इससे कुछ रिजल्ट नहीं आएगा। तो सबसे अच्छा है 10 to 12 डेज में ये चेक करके इसको आपको नेस्ट से निकाल देने का है।
ताकि जो फर्टाइल एग है उसको प्रॉपरली केयर मिले। चलिए अभी देखते हैं फर्टाइल एग कैसे दिखने में है। ये है फर्टाइल अंडा जो कि 12 दिन से बहुत ज़्यादा हो गया है, बट फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये कैसे दिखने में होगा। फर्टाइल एग जब आप दोगे, ये हालांकि 24 दिन का हो गया है, इसीलिए देखिए इसमें रेडिश एनवायरनमेंट आपको मिलेगा। एग का चारों ओर रेडिश आपको कलर मिलेगा, ब्लड का साइन मिलेगा आपको। आप देख पा रहे हो ये जो एज है इसमें ब्लड आपको दिखाई दे रहा है। वैसे ही मैं और 2 एग को आपको दिखाऊंगा, इसमें भी अगर आप गौर कीजिएगा तो इसमें भी ब्लड साइन है। आप अगर देखिएगा तो इसमें भी ब्लड साइन है। तो ये है फर्टाइल एग। लास्ट वाला मैं आपको दिखाता हूँ, इसको भी अगर आप गौर कीजिएगा तो इसमें भी ब्लड साइन है। देखिए जो मोबाइल पे जो इसका रिफ्लेक्शन गिर रहा है वो रेड कलर का है, और ये तीनों अंडा फर्टाइल है और इसका अंदर लाइफ है। अभी जो प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाऊंगा वो है जो एग 23-24 दिन से ज्यादा हो गया है बट ये टूट नहीं रहा है, इसको आपको मॉइस्चर करना है। इट्स अ प्रीटी सिंपल प्रोसेस बट वेरी एसेंशियल प्रोसेस। ये जो कैल्शियम का जो कोट होता है, एग का जो छिलका होता है, ये बहुत हार्ड होता है और बच्चा ये तोड़ के इसका अंदर से निकलने में इसको बहुत प्रॉब्लम आता है। तो इसको मेरे को मॉइस्चर करना है ताकि बहुत आसानी से अंदर का जो लाइफ है वो बाहर निकले। चलिए देखते हैं वो कैसे करना पड़ता है। ये प्रीटी सिंपल है। आपको एक ग्लास ऑफ वाटर लेना है और एक नरम कपड़ा लेना है। आपको एग लेके पानी में थोड़ा भिगोना है और फिर कपड़ा से उसको सॉफ्टली साफा कर देना है। इससे वो अंडा मॉइस्चर हो जाएगा और ये जो सेल है ये सेल बहुत सॉफ्ट हो जाएगा ताकि अंदर जो लाइफ है वो लाइफ बहुत आसानी से बाहर निकल आएगा। ये करने में कभी कभी डर भी लगता है बिकॉज ये बहुत छोटा है और मुझे डर लगता है कि कहीं गलती ना हो जाए, बट फिर भी आपको बहुत सावधानी से ये प्रोसेस को कंप्लीट करना है। जस्ट पानी में भिगोना है और उसको एक साफा तौलिया, टॉवल या कपड़ा से उसको साफ कर देना है। इसी तरह ये एग मॉइस्चर हो जाएगा। एंड नंबर 3, अभी जो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा वो प्रीटी एक्साइटिंग है। मैं आपको 2 नए नन्हे मेहमान से मिलाऊंगा। लुक एट देम, थोड़ा जूम करता हूँ। ये देखिए 5 में से 2 अंडे से ये जो न्यू बॉर्न बेबीज निकला है, बहुत सुंदर है, बहुत ब्यूटीफुल है और एक नया लाइफ को देख के आपको भी बहुत खुशी मिलेगा। सो गाइस, जो भी बर्ड लवर्स है, आप खुद भी ये प्रोसेस से नया बर्ड तैयार कर सकते हो और अपना जो बर्ड केज है उसको बहुत सारा बर्ड से भर सकते हो। चलिए अभी मैं इसको फिर से जो फीमेल बर्ड है उसके पास छोड़ देता हूँ। सबसे पहले मैं अंडा रख देता हूँ। बहुत सावधानी से मुझे ये अंडा इसमें रखना है। एंड नंबर 3, चलिए अभी मुझे इसको फिर से बर्ड केज के अंदर रख देना है। एंड दैट्स इट फॉर टुडेज एपिसोड दोस्तों। आशा करता हूँ मेरा ये कोशिश, ये प्रयास आप लोगों को पसंद आए। टू ऑल द बर्ड लवर्स, जो भी बर्ड से प्यार करते हो, उसको संभाल के रखना चाहते हो, उसका ब्रीडिंग करना चाहते हो और अपना केज बर्ड से भरा हुआ देखना चाहते हो, आशा करता हूँ आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा। नेक्स्ट वीडियो तक इंतज़ार करना दोस्तों, शायद नया कुछ डिफरेंट कुछ लाऊं। ये वीडियो आप लोगों को अगर पसंद आए तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, नीचे जो थम्स अप बटन है उसको प्रेस कीजिए, अपना दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपना फैमिलीज के साथ शेयर कीजिए, बिकॉज ये सब चीज़ सब मिल बैठ के देखने से ही मज़ा आता है। और नीचे जो सब्सक्राइबर बटन है उसको प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरा जो ये कम्युनिटी है जिसमें मैं वेरियस काइंड ऑफ वीडियो दिखाता हूँ उसके साथ आप जुड़ पाए। सब्सक्राइब करने से ही मेरा नेक्स्ट वीडियो का इंटीमेशन आप लोगों को मिलेगा दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय।